नेक्स्ट वीडियो में डोसा ट्राई करो। तो हम आ चुके हैं आज एक बहुत पुरानी बहुत फेमस शॉप पे। यहाँ पे डोसा की प्राइस बहुत कम है, हमें सिर्फ 50 रुपए में सुपर टेस्टी डोसा खाने को मिल गया। भोपाल की 45 साल पुरानी शॉप पे एक बार पहले आप ये भीड़ देखो। यहाँ पे टोकन वाला गेम चलता है, तो हमने 50 रुपए का टोकन लेके भैया को दे दिया था और भैया ने बना के दे दिया हमको बढ़िया वाला 50 रुपए में मसालेदार डोसा। डोसे के साथ हमको मिली 2 चटनी और एक सांभर। भैया आप पहले इस मसाले डोसे में एक बार आलू और प्याज की फिलिंग चेक करो। सच्ची बता रहा हूँ, टेस्ट 50 रुपए से बहुत ऊपर वाला आ रहा था। भाई ये जो 2 तरह की चटनी दी थी ना हमको, उसमें से ये ऑरेंज वाली चटनी बहुत ज्यादा सुपर्ब लग रही थी। अब डोसा तो हो गया, नेक्स्ट वीडियो में क्या ट्राई करें फटाफट बताओ।